बिल्ली सिर्फ एक पालतू जानवर नहीं है, बल्कि वो आपकी आत्मा की खामोशी से रक्षा करती है। जिस तरह कुत्ता दरवाजे की रखवाली करता है, उसी तरह बिल्ली आपकी आत्मा की रखवाली करती है। उसकी आंखें सिर्फ रोशनी नहीं देखती, बल्कि वो सब भी देख सकती हैं जो इंसान नहीं देख पाते। इसीलिए अक्सर बिल्ली खाली दीवारों को घूरती रहती है। हर बिल्ली अपनी एक शक्ति लेकर आती है। सुनहरी बिल्ली को दौलत का शेर कहा जाता है। उसकी मौजूदगी घर को खुशहाली और बरकत से भर देती है। काली बिल्ली एक सिपाही है जो शैतानों से लड़ती है और रात की अंधेरी में आने वाली बुरी आत्माओं को काट डालती है।